हाय फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मेरे हाथ में आप देख रहे हैं रेक्सकॉफ सॉफ्ट जेल्स, जो कि सिप्ला का बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ये प्रोडक्ट है। दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूँ इसके यूजेस, बेनिफिट्स, साइड इफेक्ट्स, प्रिकॉशन, इसका डोसेस। दोस्तों, जब भी आपको सूखी खांसी होती है, गले में खराश होती है, ज्यादातर ये होता है धूप के दिनों में। ज्यादा ठंडा पानी पीने के कारण आपको कफ होने लगता है। दोस्तों, गले में खराश होती है, अलग सा खिंचाव आता है, तो ऐसे कंडीशन में ये रेक्सकॉफ सॉफ्ट जेल्स आपके काम आएगी। दोस्तों, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ये प्रोडक्शन है, सिप्ला का ब्रांड है, जो कि उनके गुणों के कारण बहुत ही फेमस है। इसके इस्तेमाल से गलों की खराश दूर हो जाएगी। इसके इस्तेमाल से ड्राई कफ का इलाज होगा। गले का सोरनेस जो भी है वो दूर हो जाएगा। ये 3 कंटेंट से बना है। क्लोरफेनेरामिन मैलेट, जिसे हम शॉर्टली CPM कहते हैं, डेक्स्ट्रोमिथार्पन और फेनिलेप्रिन। दोस्तों, नसल डिकंजेस्टन का ये काम करेगा, कफ को दूर करेगा। ड्राई कफ का इलाज करने के लिए बहुत ही मशहूर ऐसी ब्रांड है रेक्सकॉफ सॉफ्ट जेल्स। दोस्तों, मैं इसे खोलकर आपको बताने वाला हूँ। ये जेनरिक मेडिसिन है। फिलहाल ये तो OTC जैसे कि काउंटर पे बेचा जाता है, मगर कहना चाहूँगा कि ये दवा आपको डॉक्टर की सलाह से लेनी चाहिए, बहुत फायदा होता है। रेक्सकॉफ सॉफ्ट जेल्स का डोज है सुबह, दोपहर, शाम भोजन के बाद। अगर इसके साथ में अजिथ्रोमाइसिन की टैबलेट ले या फिर उचित एंटीबायोटिक डॉक्टर की सलाह से ले तो बहुत जल्दी फायदा मिलता है। 3 दिनों का कोर्स रहता है। 3 दिनों में आपको बढ़िया तरीके से आराम मिलेगा और राहत मिलेगी। यह आपको मिलेगी 46 रुपीज और 20 पैसा में। रेक्सकॉफ सॉफ्ट जेल के इस्तेमाल से आप आसानी से गले में खराश पर कंट्रोल पा सकोगे। रेक्सकॉफ सॉफ्ट जेल्स बड़े व्यक्तियों के लिए है। रेक्सकॉफ जो भी है रिजल्ट में बेमिसाल है। साइड इफेक्ट्स ज़्यादा प्रमाण में ना ले, जिसके कारण इसके साइड इफेक्ट्स ना देखने के लिए मिले। थोड़ी सा सोमनोलेंस, एसिडिटी हो सकती है, स्टमक पेन हो सकता है, मगर ये बहुत ही नॉर्मल प्रमाण में होता है, नहीं के बराबर है। रिजल्ट में बेमिसाल ऐसा प्रोडक्ट आप इस्तेमाल कीजिए, बहुत फायदा मिलता है। रेक्सकॉफ सॉफ्ट जेल्स आसानी से मेडिकल स्टोर से प्राप्त कर सकोगे, जेनरिक स्टोर से प्राप्त कर सकोगे, क्योंकि ये जेनरिक मेडिसिन है। केमिस्ट आपको कम रेट में भी दे सकता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।